अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं अपने किचन में आपके लिए लेके आई हूँ कोल्ड एंड कफ रिलीफ कावा। तो वो इस कावे को बनाने के लिए जो चीज़ें आपको चाहिए, ये मैंने ये वाला कप 1.5 कप पानी लिया है इस पतीली में। सब्ज़ चाय है, एक छोटा टुकड़ा जो है वो दालचीनी का है, और इलायची है 1 अदद, सौंफ है थोड़ी सी, 2 अदद लौंग है, और अदरक का छोटा सा पीस है। अब सब चीज़ों को मैं इस पतीली में डाल दूंगी और फ्लेम को ऑन करके चूल्हे पे इसको रख देंगे। ये 1.5 कप पानी था, तो इसको हमने बॉयल दुला के इसको 1 कप करके फ्लेम मैंने ऑन कर दी है। तो अब जब तक इसको बॉयल नहीं आता तो उस वक्त तक हम इसका ढक्कन लगा के वेट करते हैं बॉयल आने का। ढक्कन लगा दिया मैंने, अब इसको बॉयल आता है तो फिर देखते हैं। चले जी, पानी में बॉयल आ गया है, तो अब हम इसको दम वाली आंच पे रखेंगे 5 मिनट के लिए। ये देखें, दम वाली आंच पे ढक के 5 मिनट के लिए रखते हैं, ताकि सब चीज़ों का जो असर है वो निकल आए और अच्छा सा हमारा कावा बन के तैयार हो जाए। 5 मिनट के बाद मिलते हैं। चलें जी, 5 मिनट हो गए हैं। ये देखें, कावे का रंग कितना अच्छा हो गया है और अच्छी सी स्मेल भी आ रही है सारी चीज़ों की। अब फ्लेम ज़्यादा तेज़ करके 2-3 मिनट इसको अच्छे से बॉयल दिलवाते हैं और फिर कप में डालते हैं। चलें जी, कावा हमारा तैयार हो गया है। इसको फ्लेम बंद करते हैं और इसको हम इस कप में डालते हैं। ये टी स्टेनर मैंने लिया है, तो अब इसको स्टेन कर लेते हैं। मैंने इसमें शुगर नहीं डाली क्योंकि मैं डायबिटिक पेशेंट हूँ, तो आप जो है जिसने शुगर डालनी है वो डाल सकता है। शक्कर डाल लें, शुगर डाल लें। ये देखें कितना अच्छा सा इसका कलर आया। तो अब हम इसको पीते हैं। चलें जी, वो में याद रखिएगा, नेक्स्ट वीडियो के साथ नई रेसिपी के साथ फिर हाज़िर होंगी। अल्लाह हाफिज़।